पीटर। हे सैम, वेयर आर यू कमिंग फ्रॉम? आई एम कमिंग फ्रॉम माय ट्यूशन। ओह दैट्स ग्रेट। एक्चुअली आई वाज थिंकिंग टू गो टू नेहा'स हाउस बिकॉज शी वाज टेलिंग दैट रॉय सर इज गोइंग टू स्टार्ट वन न्यू लेसन टुमारो इन द स्कूल, दैट इज एचसीएफ एंड एलसीएम, एंड शी नोज समथिंग इम्पोर्टेंट अबाउट इट। हे दैट्स सो ग्रेट, कैन आई कम विद यू सो दैट आई कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड What Neha want to share with you? Why not? Let's move to Neha's house. Sam, why you are standing out? Come inside. Hey, actually Peter told me that you are going to explain something important about HCF and LCM. So I came to your house. Oh, I see. But I am not going to explain about HCF and LCM. I just want to say that before starting HCF and LCM, we should understand the prime number. But Neha, are you sure that Roy sir is going to start with HCF and LCM? Yes, 100%. Because at the last class, when Roy sir had completed the graph lesson, I was having some doubt. So I was clearing my doubt after the class. At that time, when no one was there, I asked sir which lesson he is going to start next. He told me that he is going to start with HCF and LCM. Oh, you are very smart, Neha. Oh, that means we have to first understand what are prime number. Yes, that only I am saying. Before starting the lesson, we should understand the basic concept of prime number. But Roy sir is going to explain all those concepts. But I am making you aware that next lecture is of HCF and LCM, and be prepared because Roy sir is going to explain about prime number too. And Neha, Roy sir had asked one question in the previous lecture. Had you commented the right answer in the comment box? Yes, I comment the right answer. The answer is origin. Yes, my answer is also right. Oh no, by mistakely I comment the wrong answer. But I am sure, in the next lecture when Roy sir will ask the question, I will comment the right answer. Don't worry Peter, be happy. Hey Peter, now let us move to our home. Because tomorrow there is a school and you know tomorrow there is a Roy sir lecture. And sir is going to announce all the name those who have commented the right answer. Yes, you are correct, Sam. So bye all of you. Meet you tomorrow in the school. Bye. Good morning, sir. Very good morning. Sit down all of you. Student, today's lecture is very important as we are going to start with one new lesson. But sir... Yes, I know Sam. Don't say anything. I know you want all the name of the winner, those who have commented the right answer. I will announce those names after the end of this lecture. And I'll ask one more question that is related to today's topic. Thank you, sir. So at the end, when I will ask one question, don't forget to write your name below that answer in the comment box. Of course, sir. We will not forget. Now, student, we are going to start with one new lesson, that is HCF and LCM. But before starting this lesson, we should know what is prime number. So, without wasting the time, let us start with the lesson. Okay, all my dear students. So, let us start with one new lesson, that is chapter number 3, HCF and LCM. So, if you are new, subscribe to our channel. You can also follow us on Instagram, The Navigator Roy. Okay, so aaj hum yahan pe jo seekhne wale hai, wo hai factorization method. But before starting that factorization method, hume पता चलना चाहिए कि प्राइम नंबर क्या है. तो मैंने इस वीडियो में ज्यादा फोकस किया है कि प्राइम नंबर क्या है. ओके, सो देखते हैं व्हाट इज प्राइम नंबर. तो यहाँ पे जो लिस्ट बना है 1 टू 100 के बीच में, आपको जो ग्रीन कलर से हाईलाइट हुआ है, ये सारे प्राइम नंबर है. मैं आपको बता दूं, प्राइम नंबर हर एक नेचुरल नंबर है जो 1 से बड़ा है, बट वो ऐसे नेचुरल नंबर है वो या तो 1 से या अपने आप से डिवाइड होंगे. ओके, सो यहाँ पे एग्जैक्टली दो नंबर से डिवाइड होने वाले नंबर, जैसे कि 1 और अपने आप इटसेल्फ, तो उसी को हम बोलेंगे प्राइम नंबर. जैसे कि 2, 1 से डिवाइड होगा और अपने आप 2 से डिवाइड हो सकता है. जैसे कि नंबर 3, 1 से डिवाइड होगा और अपने आप 3 से डिवाइड होगा, बीच में और किसी नंबर से डिवाइड होगा. बट 4 नहीं है, क्योंकि 1 से होगा, 2 से होगा और 4 से भी होगा. आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो 2 है वो पहला प्राइम नंबर है, फर्स्ट प्राइम नंबर, और वो ऐसा अकेला प्राइम नंबर है जो इवन नंबर भी है. ओके, नाउ यहाँ पे मैंने लिस्ट बनाया 1 टू 100 का. तो 1 टू 100 के बीच में टोटल 25 प्राइम नंबर है,
ओके, तो आपको ये 25 जो प्राइम नंबर है उसे मैं एक हाईलाइट करके बता देता हूँ कि कौन से हैं। आपको ये नंबर को बाय हार्ट नहीं करना है, बस आपको ये एक हिंट है कि 1 to 100 के बीच में 25 प्राइम नंबर है। चले जाते हैं हमारे फैक्टराइजेशन मेथड में, क्योंकि फैक्टराइजेशन मेथड में हमारा प्राइम नंबर जो है उसका काफ़ी यूज़ है, तो हम उसे देखेंगे कि फैक्टराइजेशन में प्राइम नंबर का क्या यूज़ होने वाला है। नाउ अगर मैं 36 के फैक्टर की बात करूं, तो सबसे पहले एक प्राइम नंबर और उसके साथ 18 मीन्स 2 into 18 36 होगा, जिसमें 2 प्राइम नंबर है। फिर 18 को अगर 2 पार्ट में डिवाइड कर दें, 2 into 9 तो 2 प्राइम है पर 9 नहीं है। फिर 9 को 3 into 3 तो 9 हो जाएगा और दोनों प्राइम नंबर मिल जाएगा। और इसी तरह आपको मिल जाएगा इसके प्राइम फैक्टर, जैसे मैं इसे बोल सकता हूँ कि यहाँ पे 36 में 2 है, फिर नीचे 2 है, फिर 3 है, जो मैं सर्कल करते जा रहा हूँ, आपको सर्कल को देखना है, फिर 3 है, ये सारे प्राइम नंबर है। और इसी तरह हमको मिलते 36 के जो फैक्टर है वो है 2 into 2 into 3 into 3। इसे हम कुछ इस तरह भी सॉल्व कर सकते हैं। देखो जैसे कि 36 का प्राइम नंबर है आपको लेना है, सो हम लोग क्या कर सकते हैं, 2 into 18 is 36, ओके ओके, अभी 2 into 9 is 18, ओके ना, 3 into 3 is 9, जब तक ये 1 नहीं हो जाता तब तक हमें ये करना है, 3 1 is 3, तो नीचे आ चुका है 1, तो इसीलिए हमारा जो फैक्टर मिला 2 into 2 into 3 into 3 है। सेम मीन्स आंसर सेम है। तो हमें अभी इस लेसन में सारी चीज़ें को देखना है, बट उसके पहले यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसे हम पहले सॉल्व कर लेंगे और उसके बाद सीधे चले जाएंगे हमारे फैक्टराइजेशन मेथड में। तो यहाँ पे प्रैक्टिस सेट 10 स्टार्ट होने वाला है। पहला क्वेश्चन है, विच नंबर इज अ नाइदर अ प्राइम नंबर नॉर अ कॉम्पोजिट नंबर। तो यहाँ पे सिर्फ वो एक ही नंबर है, दैट इज 1। आपको याद रखना है 1 जो नंबर है वो प्राइम नंबर भी नहीं है और कॉम्पोजिट नंबर भी नहीं है, ओके। सो 1 इज नाइदर अ प्राइम नंबर नॉर अ कॉम्पोजिट नंबर। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग आर को प्राइम नंबर। ओके नाउ जब तक यहाँ पे ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है, मैं आपको बता दूं, अगर आपको कॉम्पोजिट नंबर या को प्राइम नंबर के ऊपर डाउट है कि क्या होता है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को डिटेल में समझाऊंगा कि कॉम्पोजिट नंबर एंड को प्राइम नंबर क्या होता है, लेकिन उसके लिए आप मुझे कमेंट कीजिए। ओके नाउ लेट अस चेक हियर 8 and 14। नाउ 8 और 14 को देखो, तो यहाँ पे जो ये दोनों नंबर है इसमें कॉमन डिवाइजर प्रेजेंट है। कॉमन डिवाइजर मतलब 1 से दोनों भी डिवाइड होते हैं, 2 से भी दोनों डिवाइड होते हैं, तो ऐसे नंबर को हम को प्राइम नंबर नहीं बोलेंगे। लेकिन अगर आप 4 और 5 को देखो, इसमें कोई भी कॉमन डिवाइजर नंबर नहीं है, ओके एक्सेप्ट 1 के अलावा ऐसा कोई नंबर नहीं है, तो ये को प्राइम नंबर है, ये जो पेयर है ये को प्राइम नंबर का है। अगला नंबर देखो तो 17 and 19 है, यहाँ पे भी कोई कॉमन डिवाइजर नहीं है सिवाय 1 के, ओके सो ये भी को प्राइम नंबर का पेयर है। नेक्स्ट नंबर को देखें तो 27 and 15, बट यहाँ पे आप इजीली देख सकते हो कि यहाँ पे ना ये दोनों नंबर इजीली जाएंगे 1 से 3 से, तो फिर ये तो कॉमन डिवाइजर नंबर प्रेजेंट है, तो ये को प्राइम नंबर नहीं हो सकता। तो फाइनली आपको मिल चुका है कि कौन सा को प्राइम नंबर है और कौन सा को प्राइम नंबर नहीं है। लेट अस मूव टू द थर्ड वन। थर्ड क्वेश्चन इज, लिस्ट द प्राइम नंबर फ्रॉम 25 to 100 एंड से हाउ मैनी दे आर। मीन्स आपको 25 से लेके 100 के बीच में कौन से आपको मिल रहे हैं प्राइम नंबर वो बताने हैं, और कितने सारे मिल रहे हैं वो भी बताने। आपने 1 to 100 के बीच में तो चेक किया है कि 25 मिल रहे, तो आपको बस 25 to 100 के बीच में चेक करना है। तो एक एक करके चेक कर लेते हैं कि कौन से नंबर होंगे। तो नंबर होंगे 29, 31, 37, 41, 43, 43, 59, then 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 and 97। तो आप यहाँ पे इजीली देख सकते हो कि 25 टू 100 के बीच में टोटल 16 प्राइम नंबर है। तो ओके तो आपको फाइनली मिल गया कि कितने नंबर है और वो कौन से है। सो लेट अस मूव टू द क्वेश्चन नंबर 4। द क्वेश्चन नंबर 4 इज, राइट ऑल द ट्विन प्राइम नंबर फ्रॉम 51 to 100। आपको ट्विन प्राइम नंबर बताने हैं। मैं ट्विन प्राइम नंबर के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि वो वैसे नंबर होते हैं कि वो प्राइम होते हैं
और एक छोड़ के दूसरा फिर से प्राइम नंबर कब होता है? तो यहाँ पे है, जैसे कि मैं बोल सकता हूँ कि एक छोड़ के मतलब प्राइम नंबर है और अगला एक छोड़ के फिर से प्राइम नंबर, जैसे 59, 60 छोड़ा तो 61, 71, 72 छोड़े तो 73, ये दोनों प्राइम नंबर है, तो आपको मिल गया ट्विन प्राइम नंबर के दो ही पेयर है जो 51 टू 100 के बीच में। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है? राइट द 5 पेयर ऑफ ट्विन प्राइम नंबर बिटवीन 1 टू 50। तो फिर एक एक करके चेक कर लेते हैं, क्योंकि आपको ट्विन प्राइम नंबर क्या होता है तो पता ही है। तो 3 एंड 5, 5 एंड 7, 11 एंड 13, 17 एंड 19, 29 एंड 31, 41 एंड 43, दीज आर द 5 पेयर ऑफ ट्विन प्राइम नंबर बिटवीन 1 टू 50। लेट अस मूव टू द 6th क्वेश्चन। 6th क्वेश्चन इज विच आर द इवन प्राइम नंबर। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था इवन प्राइम नंबर सिर्फ एक ही है, दैट इज नंबर 2। सो यहाँ पे आपने कर दिया है ये सारे जो वर्ड प्रॉब्लम थे इसको सॉल्व। और अभी हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे फैक्टराइजेशन मेथड में, जिसके लिए हमने प्राइम नंबर का पता लगाया था कि प्राइम नंबर कैसे पता लगाते। तो यहाँ पे उस प्राइम नंबर का काफ़ी यूज होने वाला है और हम लोग एक एक करके सॉल्व करने वाले। यहाँ पे आपको कुछ नंबर दिए जाएंगे जिसके आपको फैक्टराइज करने पड़ेंगे, या फिर मैं बोल सकता हूँ जिसके आपको फैक्टर निकालने पड़ेंगे, और उसे निकालने के लिए आपको प्राइम नंबर का आना बहुत ज़रूरी है। तो 32 देखते, 32 कैन बी राइट इज 32 को हम लोग बोल सकते हैं कि 16 2 32 होता है। तो पहले मैं 2 से उसे डिवाइड करूंगा, मैं जाऊंगा धीरे धीरे 2 से पहले जाने का, उसके बाद अगर 2 से डिवाइड नहीं होगा तब हम 3 पे देखेंगे, या फिर उसके बाद 3 से नहीं होगा तो 5 से देखेंगे। ओके, नाउ 16 आ गया तो 2 8 16, ओके नाउ यहाँ पे 8 आ चुका है, फिर से 2 से जा सकता है, सो 2 4 8, ओके नाउ फिर से अगर 4 आ जाता है तो आपको पता है 4 भी 2 से जा सकता है, 2 2 4, ओके नाउ यहाँ पे जब तक 1 नहीं आता तब तक मुझे ये करना है, तो 2 आ चुका है, 2 1 2। तो यहाँ पे जितने भी 2 आए हैं ये सारे प्राइम नंबर है, और हमें मिल चुका है 32 के सारे फैक्टर, दैट इज 2 into 2 into 2 into 2 into 2, मीन्स यहाँ पे 5 times 2 है। ओके, आई होप आपको ये सम समझा होगा। हम लोग बढ़ते अगले सम में, इसी तरह से सॉल्व करने वाले हैं, बट यहाँ पे जो नंबर है वो है 57। आपको पता है 57 जो 2 से नहीं जाएगा तो हम 3 से पहले ट्राई करेंगे। नाउ आपको पता है 57 जो है वो 3 19 आ जाएगा, मीन्स आपको पता चल जाएगा कि 3 और 19 आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हो, 19 3 होता है 57। एक बात और, 19 खुद ही एक प्राइम नंबर है, तो 19 1 19 होगा, इसको और फर्दर सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो ये सम का जो फैक्टर है वो काफ़ी इजीली हमें मिल जाएगा कि 3 into 19। ओके नाउ आगे बढ़ते हमारे नेक्स्ट सम की तरफ। नेक्स्ट सम में हम लोग चेक करेंगे एक और नंबर, दैट इज 23। नाउ अगर आप 23 को अपने दिमाग में सोचो तो आपको पता चल जाएगा 23 खुद एक प्राइम नंबर है, तो इसका फैक्टर कैसा निकलेगा? तो फैक्टर नहीं निकलेगा, जैसे कि 23 1 23, तो 23 खुद ही एक फैक्टर है, तो इसका फैक्टर होगा 23 into 1। ओके, या तो आप 23 भी लिख सकते हो, तो हम बोल सकते हैं 1 इज नॉट अ प्राइम फैक्टर, देयरफॉर तो 1 प्राइम फैक्टर है ही नहीं, तो हम लोग फाइनली इसको लिखेंगे 23 का जो फैक्टर है वो 23 है। आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट सम, दैट इज सम नंबर 4, 150। थोड़ा सा नंबर बड़ा होते जा रहा है और इंटरेस्टिंग भी, और आपको इजीली समझ में भी आ रहा है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो देखते 2 into 75, क्योंकि 152 के टेबल में जाएगा, इसके लिए मैं पहले 2 से ही चेक करूंगा, 2 75 is 150। 75 जो है वो 3 के टेबल में चेक करूंगा, 5 के टेबल में भी जा सकता है, पर 3 के टेबल में पहले चेक कर लूंगा, 3 के टेबल में 25 से चले जाएगा। नाउ फाइनली जो 25 है वो 5 5 25 हो जाएगा, एंड 5 जो आया है उसको हम लोग फाइनली मल्टीप्लाई करेंगे 5 1 5। आप देख सकते हो 2 3 5 और 5 जो आया है ये सारे प्राइम नंबर है। तो अगर ये सारे प्राइम नंबर है तो हमारे फैक्टर्स ऑफ 150 कुछ इस तरह से है। मैं बोल सकता हूँ कि 2 into 3 into 5 into 5, और यहाँ पे हमने सॉल्व कर दिया है चारों सम। अब बढ़ेंगे हमारे सम नंबर 5 की तरफ। होप आपको सम समझ में आ रहा है। एंड में मैं इस पूरे वीडियो से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, जो क्वेश्चन राउंड में मैं इसे पूछूंगा,
और आप उसका आंसर अगर कमेंट करते हो तो नेक्स्ट वीडियो में मैं अनाउंस करूंगा आपका नाम। देखते हैं, तो यहाँ पे नंबर है 216 दिया हुआ है। 216 जो है इसको मैं 2 से ट्राई करूंगा, क्योंकि 6 है एंड में, तो 2 से डिवाइड हो ही सकता है। 2 से अगर मैं इसे डिवाइड करूँ तो 180 आएगा, मीन्स 108 जो आएगी फिर से 2 से डिवाइड होगा। आपको पता है ये आना चाहिए 54, तो यहाँ पे 54 आ चुका है। फिर से मैं 2 से ही ट्राई करूँगा, क्योंकि जो यूनिट नंबर है वो 4 है, तो जो 54 आया है वो जाएगा 27 से। अब एंड में 7 है तो 2 से नहीं जाएगा, तो आपको पता है 3 9 जा होता है 27, यहाँ पे 9 आ चुका है। अभी जो है 9 वो जाएगा 3 × 3, मीन 3 के टेबल में जाएगा, 3 जा 9 होता है। और उसके बाद ये जो 3 आया है तो मैं इसे फाइनली बोलूँगा 3 × 1 = 3। आप यहाँ पे देख सकते हो 3 × 2 है और 3 × 3 है, और ये सब नंबर प्राइम है। तो मैं 216 के प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में सारे में फैक्टर्स कुछ इस तरह बोल सकता हूँ कि 2 × 2 × 2 × 3 × 3 × 3। ओके, सो यहाँ पे हमने सॉल्व किया है सम नंबर 5 को। हम चले जाएंगे सम नंबर 6 की तरफ। सम नंबर 6 जो है वहाँ पे हम लोग चेक करेंगे कि अगला नंबर क्या दिया है। अगला नंबर दिया है 208, मीन्स 208। यूनिट नंबर 8 है तो 2 से ऑब्वियसली जाएगा। जो 208 है मैं उसे पहले 2 से डिवाइड करूंगा, तो आंसर आएगा 104, मीन्स 104 को 2 से मल्टीप्लाई करते 208 आता है, इसीलिए 104 आ गया। फाइनली जब फिर से मैं इसे 2 से डिवाइड करूंगा, आपको आंसर आ जाएगा 52, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे 52। नाउ 52 को फिर से अगर मैं 2 से डिवाइड करता हूँ तो आंसर आएगा 26। ओके, नाउ 26 आने के बाद मैं फिर से 2 से ही डिवाइड कर सकता हूँ, तो 2 से अगर जैसे डिवाइड करूँगा आएगा आंसर 13। ओके, तो 13 आ जाएगा, और 13 खुद एक प्राइम नंबर है तो फर्दर डिवाइड नहीं होगा, तो 13 × 1 = 13। और यहाँ पे आ चुका है सारे फैक्टर्स ऑफ 208, और 208 के फैक्टर्स को कुछ मैं इस तरह से लिख दूंगा कि 2 × 2 × 2 × 2 × 13। आई होप आप लोगों को यहाँ तक सम बहुत अच्छे समझ में आ रहा है। अगर आपको समझ में आ रहा है और आप ये वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करो, दोस्तों के साथ शेयर भी करो, एंड नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करो। यहाँ पे जो नेक्स्ट नंबर दिया है वो है 765, तो 765 3 के टेबल में जा सकता है, तो हम लोग 3 के टेबल से उसे करेंगे। तो 3 के टेबल में हम लोग देखेंगे कि इट विल गेट डिवाइड बाय 255, मीन्स 255 3 = 765 आ सकता है। फर्दर हम इसको फिर से 3 से ही डिवाइड करेंगे, चेकआउट हो जाएगा कि 385 हो सकता है 255। फाइनली हम 5 से इसको डिवाइड करेंगे, 517 = 85 होगा, एंड जो ये 17 आएगा ये खुद एक प्राइम नंबर है, तो इसके लिए 17 × 1 = 17। और हमें यहाँ पे सारे फैक्टर्स मिल चुके हैं ऑफ 765 का, तो 765 के सारे फैक्टर कुछ इस तरह है 3 × 3 × 5 × 17। यहाँ पे हम आगे बढ़ जाएंगे हमारे नेक्स्ट सम की तरफ। नेक्स्ट सम का जो नंबर है वो है 342। आप यहाँ पे इजीली देख सकते हो कि यूनिट जैसा जो नंबर है वो 2 है, तो ऑब्वियसली 2 से डिवाइड होगा। जैसे ही हम मैं 2 से डिवाइड करूँगा तो आंसर आएगा 171। ओके, सो 171 2 = 342 होता है। 171 जो है ये 2 के टेबल में नहीं जाएगा, तो मैं 3 के टेबल में इसे ट्राई करूँगा। जैसे ट्राई करूँगा तो मुझे आंसर आएगा 57, क्योंकि 3 × 57 होगा 171। फिर मैं इसे फर्दर 3 से डिवाइड करूँगा तो आंसर आएगा 19, क्योंकि 3 × 19 = 57, एंड 19 जैसे कि ये खुद ही प्राइम नंबर है, तो फिर 19 के बाद वो फर्दर फैक्टर नहीं आएगा, तो मुझे आंसर यहाँ पे मिल जाएगा 342 के सारे जो फैक्टर है कुछ इस तरह से मिलेंगे कि 2 × 3 × 3 × 19। और यहाँ पे हमने इस सम को भी इजीली सॉल्व कर दिया। मैं आप लोगों को बता दूँ, अगर आपको किसी भी सम से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हाँ, एंडिंग पार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि वहाँ पे आने वाला है क्वेश्चन राउंड, तो वीडियो के साथ बने रहिए। नाउ यहाँ पे 377 के सारे फैक्टर हम लोग निकालेंगे। 377 जो है जो सबसे पहला जाएगा वो 13 के टेबल में जाएगा, सो 13 × 29 होगा 377, एंड 29 खुद एक प्राइम नंबर है,
तो इसके फैक्टर्स कुछ इस तरह ही निकल पाएंगे कि 13 × 29, और इजीली हमें मिल जाएगा कि 377 का जो फैक्टर है वो 13 × 29 है। अगला सम देखते हैं, इन द नेक्स्ट सम दैट इज 559। नाउ 559 फिर से हमें 13 के टेबल में चेक करना पड़ेगा, उसके पहले किसी भी टेबल में वो नहीं जाएगा। सो 13 × 43 जा होने वाला है 559, एंड उसे करने के बाद हम चेक करेंगे 43 जो है ये भी एक प्राइम नंबर है, और हमें मिल जाएगा कि 559 का जो फैक्टर है वो है 13 × 43। ओके, तो हम बढ़ जाएंगे हमारे नेक्स्ट राउंड की तरफ, दैट इज अ क्वेश्चन राउंड। सर रॉय, नाउ आई अंडरस्टूड व्हाट इज प्राइम नंबर एंड आल्सो फैक्टराइजेशन मेथड। And Sir Roy, now it's time to ask a question related to today's video and announce all the winner name of the previous lecture. Okay, let me ask today's question. Which number is neither prime nor composite? Do not forget to comment the right answer in the comment box and also write the name below it so that I can announce your name in the next lecture. And now, all the name of the winner, those who have commented the right answer in the comment box. Okay, so these all are the winner of the previous lecture. मितुषी, पृथ्वी, चेतना, साहिल, जनातुल, तन्वी, शौरी, ऋषभ, यश, सोहम, साक्षी, श्रुतिका, आर्यन, खुशी, संजय, श्वेती, दीक्षा, सचिन, आसिफा, स्नेहा, रिद्धि, पलक, अथर्व, सुषमा, आनंदी, अथर्व, जोएब, मौर्य, प्राची, अमित, गणेश एंड आनंद। नाउ दैट्स ऑल फॉर टुडे, वी विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू फॉर वॉचिंग आर वीडियो। आप सभी का हमारे तहे दिल से धन्यवाद है हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। इसी तरह हमारे साथ बने रहिए, हमें सपोर्ट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हाँ, हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।